ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਪੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਪੀ ਸੱਚ ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ ਚੁੱਪੈ ਚੁੱਪ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਲਾਇ ਰਹਾਂ ਲਿਵਤਾਰ ਭੁੱਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨਾ ਉਤਰੀ ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਭਾਰ ਸਹਿਸ ਸਿਆਣਪਾ ਲੱਖ ਹੋ ਹੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੈ ਨਾਲ ਕੇਵ ਸਚਿਆਰਾ ਹੋਈਐ ਕੇਵ ਕੂੜਾ ਤੁੱਟੈ ਪਾਲ ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚੱਲਣਾ ਨਾਨਕ ਲਿਖਿਆ ਨਾਲ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਆਕਾਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਈ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਜੀ ਹੁਕਮ ਮਿਲੈ ਵਡਿਆਈ ਹੁਕਮੀ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਹੁਕਮ ਲਿਖ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਪਾਈ ਹੈ ਕਿਨਾ ਹੁਕਮੀ ਬਖਸੀ ਸਿੱਖ ਹੁਕਮੀ ਸਦਾ ਭਵਾਈ ਹੈ ਹੁਕਮੈ ਅੰਦਰ ਸਭ ਕੋ ਬਾਹਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕੋਏ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੈ ਜੇ ਬੁੱਝੈ ਤਾਂ ਹੋਮੈ ਕਹਿ ਨਾ ਕੋਏ ਗਾਵੈ ਕੋ ਤਾਣ ਹੋਵੈ ਕਿਸੈ ਤਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਨੀਸਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਗੁਣ ਵਡਿਆਈ ਆਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵਿਦਿਆ ਵਿਖਮ ਵਿਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਸਾਜ ਕਰੇ ਤਨ ਖੇਹੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜੀ ਲੈ ਫਿਰਦੇ ਹੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜਾਪੈ ਦਿਸੈ ਦੂਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵੇਖੈ ਹਾਦਰਾ ਹਦੂਰ ਕਥਰਾ ਕਥੀ ਨਾ ਆਵੈ ਤੋਟ ਕਾਥ ਕਥ ਕਥੀ ਕੋਟੀ ਕੋਟ ਕੋਟ ਦੇਦਾ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਥੱਕ ਪਾਹੇ ਜੁਗਾ ਜੁਗੰਤਰ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ ਹੁਕਮੀ ਹੁਕਮ ਚਲਾਏ ਰਾਹ ਨਾਨਕ ਵਿਕਸੈ ਵੇ ਪ੍ਰਵਾਹ ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚ ਨਾਏ ਭਾਖਿਆ ਭਾਉ ਅਪਾਰ ਆਖੈ ਮੰਗੈ ਦੇਹ ਦੇਹ ਦਾਤ ਕਰੇ ਦਾਤਾਰ ਫੇਰ ਕੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖੀਐ ਜਿਤ ਦੁਸੈ ਦਰਬਾਰ ਮੁਹਾਉ ਕੇ ਬੋਲਣ ਬੋਲੀਐ ਜਿਤ ਸੁਣ ਧਰੇ ਪਿਆਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਸੱਚ ਨਾ ਓੜਿਆਈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਮੀ ਆਵੈ ਕੱਪੜਾ ਨਦਰੀ ਮੋਖ ਦੁਆਰ ਨਾਨਕ ਏਵੈ ਜਾਣੀਐ ਸਭ ਆਪੇ ਸਚਿਆਰ ਥਾਪਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੋਏ ਆਪੇ ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਸੋਏ ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਪਾਇਆ ਮਾਨ ਨਾਨਕ ਗਾਵੀਐ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ ਗਾਵੀਐ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਰੱਖੀਐ ਭਾਉ ਦੁੱਖ ਪਰ ਹਰ ਸੁਖ ਕਰ ਲੈ ਜਾਏ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਵੇਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਰਹਿਆ ਸਮਾਈ ਗੁਰ ਈਸਰ ਗੁਰ ਗੋਰਖ ਬਰਮਾ ਗੁਰ ਪਾਰਵਤੀ ਮਾਈ ਜੇ ਹਉ ਜਾਣਾ ਆਖਾ ਨਾਹੀ ਕਹਿਣਾ ਕਥਨੋ ਨਾ ਜਾਈ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆ ਕਾਏ ਕੁਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਤੀਰਥ ਨਹਾਵਾਂ ਜੇ ਤਿਸ ਭਾਵਾਂ ਵਿਣ ਭਾਣੇ ਕੇ ਨਹਾਏ ਕਰੀ ਜੇਤੀ ਸੇਠੋ ਪਾਈ ਵੇਖਾ ਵਿਣ ਕਰਮਾ ਕੇ ਮਿਲੈ ਲਈ ਮਤ ਵਿੱਚ ਰਤਨ ਜਵਾਹਰ ਮਾਣਿਕ ਜੇ ਇੱਕ ਗੁਰ ਕੀ ਸਿੱਖ ਸੁਣੀ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਕਾ ਇੱਕ ਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਜੇ ਜੁਗ ਚਾਰੇ ਆਰ ਜਾ ਹੋਰ ਦਸੂਣੀ ਹੋਏ ਨਵਾਂ ਖੰਡਾ ਵਿੱਚ ਜਾਣੀਆਂ ਨਾਲ ਚੱਲੈ ਸਭ ਕੋਏ ਚੰਗਾ ਨਾਮ ਰਖਾਏ ਕੈ ਜਸ ਕੀਰਤ ਜਗ ਲੇ ਜੇ ਤਿਸ ਨਦਰ ਨਾ ਆਵਈ ਤਾਂ ਬਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛੈ ਕਿ ਕੀਟਾ ਅੰਦਰ ਕੀਟ ਕਰ ਦੋਸੀ ਦੋਸਤ ਰੇ ਨਾਨਕ ਨਿਰਗੁਣੇ ਗੁਣ ਕਰੇ ਗੁਣਵੰਤਿਆਂ ਗੁਣ ਦੇ ਤੇਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਝਈ ਜੇ ਤਿਸ ਗੁਣ ਕੋਏ ਕਰੇ ਸੁਣਿਆ ਸਿੱਧ ਪੀਰ ਸੁਰਨਾਥ ਸੁਣਿਆ ਧਰਤ ਤਵਲ ਆਕਾਸ਼ ਸੁਣਿਆ ਦੀਪ ਲੋ ਪਾਤਾਲ ਸੁਣਿਆ ਪੋਹੇ ਨਾ ਸੁਕੈ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸੋ ਸੁਣਿਆ ਈਸ਼ਵਰ ਵਰਮਾ ਇੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਮੁਖਸਾ ਲਾਹਣ ਮੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਜੋਗ ਜੁਗਤ ਤਨ ਭੇਦ ਸੁਣਿਆ ਸਾਸਤ ਸਿਮਰਤ ਵੇਦ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਗਿਆਨ ਸੁਣਿਆ ਅਠ ਸੜ ਕਾ ਇਸਨਾਨ ਸੁਣਿਆ ਪੜ ਪੜ ਭਾਵੈ ਮਾਨ ਸੁਣਿਆ ਲਾਗੈ ਸਹਿਜ ਧਿਆਨ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਰਾ ਗੁਣਾ ਕੇ ਗਾਹ ਸੁਣਿਆ ਸੇਖ ਪੀਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੁਣਿਆ ਅੰਧੇ ਪਾਵੈ ਰਾਹ ਸੁਣਿਆ ਹਾਥ ਹੋਵੈ ਅਸਗਾਹ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਮੰਨੇ ਕੀ ਗਤ ਕਹੀ ਨਾ ਜਾਏ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿੱਛੇ ਪਛਤਾਏ ਕਾਗਦ ਕਲਮ ਲਿਖਣ ਹਾਰ ਮੰਨੇ ਕਾ ਬਹਿ ਕਰਨ ਵਿਚਾਰ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਸੁਰਤ ਹੋਵੈ ਮਨ ਬੁੱਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਸਗਲ ਭੁਣ ਕੀ ਸੁਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਮੋਹ ਚੋਟਾ ਨਾ ਖਾਏ ਮੰਨੈ ਜਮ ਕੈ ਸਾਥ ਨਾ ਜਾਏ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਮਾਰਗ ਠਾਕ ਨਾ ਪਾਏ ਮੰਨੈ ਪਤਸਿਓ ਪ੍ਰਗਟ ਜਾਏ ਮੰਨੈ ਮਗ ਨਾ ਚੱਲੈ ਪੰਥ ਮੰਨੈ ਧਰਮ ਸੇ ਤੀ ਸੰਬੰਧ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਪਾਵੈ ਮੋਖ ਦੁਆਰ ਮੰਨੈ ਪਰਵਾਰੈ ਸਾਧਾਰ ਮੰਨੈ ਤਰੈ ਤਾਰੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਮੰਨੈ ਨਾਨਕ ਭਵੈ ਨਾ ਭਿੱਖ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਪੰਜ ਪ੍ਰਵਾਨ ਪੰਜ ਪ੍ਰਧਾਨ ਪੰਚੇ ਪਾਵੈ ਦਰਗਹਿ ਮਾਨ ਪੰਚੇ ਸੋਹੈ ਦਰ ਰਾਜਾਨ ਪੰਚਾਂ ਕਾ ਗੁਰ ਏਕ ਧਿਆਨ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਕਰੈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਤੇ ਕਹਿ ਕਰਨੈ ਨਾਹੀ ਸੁਮਾਰ ਧੌਲ ਧਰਮ ਦਿਆ ਕਾ ਪੂਤ ਸੰਤੋਖ ਤਾਪ ਰੱਖਿਆ ਜਿਨ ਸੂਤ ਜੇ ਕੋ ਬੁੱਝੈ ਹੋਵੈ ਸਚਿਆਰ ਧਵਲੈ ਉੱਪਰ ਕੇਤਾ ਭਾਰ ਧਰਤੀ ਹੋਰ ਪ੍ਰੈ ਹੋਰ ਹੋਰ ਤਿਸ ਤੇ ਭਾਰਤ ਲੈ ਕਵਣ ਜੋਰ ਜੀ ਜਾਤ ਰੰਗਾ ਕੇ ਨਾਵ ਸਭਨਾ ਲਿਖਿਆ ਬੁੜੀ ਕਲਾਮ ਇਹੋ ਲੇਖਾ ਲਿਖ ਜਾਣੈ ਕੋਹੇ ਲੇਖਾ ਲਿਖਿਆ ਕੇਤਾ ਹੋਏ ਕੇਤਾ ਤਾਣ ਸਵਾਲਿਆ ਰੂਪ ਕੇਤੀ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਕੌਣ ਕੂਤ ਕੀਤਾ ਪਸਾਓ ਏਕੋ ਕਵਾਓ ਤਿਸ ਤੇ ਹੋਏ ਲੱਖ ਦਰੀ ਆਓ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ
ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਅਸੰਖ ਜਪ ਅਸੰਖ ਭਾਉ, ਅਸੰਖ ਪੂਜਾ ਅਸੰਖ ਤਪਤਾਉ, ਅਸੰਖ ਗ੍ਰੰਥ ਮੁਖ ਵੇਦ ਪਾਠ, ਅਸੰਖ ਯੋਗ ਮਨ ਰਹਿ ਉਦਾਸ, ਅਸੰਖ ਭਗਤ ਗੁਣ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ, ਅਸੰਖ ਸਤੀ ਸੰਖ ਦਾਤਾਰ, ਅਸੰਖ ਸੂਰਮੋਹ ਭਗਸਾਰ, ਅਸੰਖ ਮੌਨ ਲਿਵਲਾਇਤਾਰ, ਕੁਦਰਤ ਕਮਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ। ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ, ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਅਸੰਖ ਮੂਰਖ ਅੰਧ ਘੋਰ, ਅਸੰਖ ਚੋਰ ਹਰਾਮ ਖੋਰ, ਅਸੰਖ ਅਮਰ ਕਰ ਜਾਹੇ ਜੋਰ, ਅਸੰਖ ਗਲ ਵੱਢ ਹੱਤਿਆ ਕਮਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਪਾਪੀ ਪਾਪ ਕਰ ਜਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਕੂੜਿਆਰ ਕੂੜੇ ਫਿਰਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਮਲੇਛ ਮਲ ਭਖ ਖਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਨਿੰਦਕ ਸਿਰ ਕਰੈ ਭਾਰ, ਨਾਨਕ ਨੀਚ ਕਹਿ ਵਿਚਾਰ। ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵੈ ਏਕ ਵਾਰ, ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੇਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਅਸੰਖ ਨਾਵ ਅਸੰਖ ਥਾਵ, ਅਗੰਮ ਅਗੰਮ ਅਸੰਖ ਲੋ, ਅਸੰਖ ਕਹਿ ਸਿਰ ਭਾਰ ਹੋਏ, ਅਖਰੀ ਨਾਮ ਅਖਰੀ ਸਾਲਾਹ, ਅਖਰੀ ਗਿਆਨ ਗੀਤ ਗੁਣ ਗਾਹ, ਅਖਰੀ ਲਿਖਣ ਬੋਲਣ ਬਾਣ, ਅਖਰਾ ਸਿਰ ਸੰਯੋਗ ਵਖਾਣ, ਜਿਨੇ ਲਿਖੇ ਤਿਸ ਸਿਰ ਨਾਹੇ, ਜੇ ਫਰਮਾਏ ਤਿਵ ਤੇ ਪਾਹੇ, ਜੇ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਤਾਂ ਨਾਉ, ਵਿਣ ਨਾਵੈ ਨਾਹੀ ਕੋ ਥਾਉ, ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ। ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ, ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਭਰੀਐ ਹੱਥ ਪੈਰ ਤਨ ਦੇਹ, ਪਾਣੀ ਧੋਤੈ ਉਤਰੋ ਸੋਖੇ, ਮੂਤ ਪਲੀਤੀ ਕੱਪੜ ਹੋਏ, ਦੇ ਸਾਬੂਣ ਲਈਐ ਉਹ ਧੋਏ, ਭਰੀਐ ਮਤ ਪਾਪਾਂ ਕਾ ਸੰਗ, ਉਹ ਧੋਪੈ ਨਾਵੈ ਕਹਿ ਰੰਗ, ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਆਖਣ ਨਾਹੇ, ਕਰ ਕਰ ਕਰਨਾ ਲਿਖ ਲੈ ਜਾਹੋ, ਆਪੇ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਹੋ, ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੀ ਆਵਹੁ ਜਾਹੋ, ਤੀਰਥ ਤਪ ਦਇਆ ਦਤ ਦਾਨ, ਜੇ ਕੋ ਪਾਵੈ ਤਿਲ ਕਾ ਮਾਨ, ਸੁਣਿਆ ਮੰਨਿਆ ਮਨ ਕੀਤਾ ਪਾਓ, ਅੰਤਰਗਤ ਤੀਰਥ ਮਲ ਨਹਾਓ, ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਨਾਹੀ ਕੋਏ, ਵਿਣ ਗੁਣ ਕੀਤੇ ਭਗਤ ਨਾ ਹੋਏ, ਸਵਸਥ ਆਥ ਬਾਣੀ ਬਰਮਾਓ, ਸਤ ਸੁਹਾਣ ਸਦਾ ਮਨ ਚਾਓ, ਕਵਣ ਸੋ ਵੇਲਾ ਵਕਤ ਕਵਣ, ਕਵਣ ਥਿਤ ਕਵਣ ਵਾਰੋ, ਕਵਣ ਸੇ ਰੁੱਤੀ ਮਾਹੋ, ਕਵਣ ਜਿਤ ਹੋਆ ਆਕਾਰੋ, ਵੇਲ ਨਾ ਪਾਈਆ ਪੰਡਤੀ, ਜੇ ਹੋਵੈ ਲੇਖ ਪੁਰਾਣ, ਵਕਤ ਨਾ ਪਾਇਓ ਕਾਦੀਆਂ, ਜੇ ਲਿਖਣ ਲੇਖ ਕੁਰਾਣ, ਥਿਤ ਵਾਰ ਨਾ ਯੋਗੀ ਜਾਣੈ, ਰੁੱਤ ਮਾਹੋ ਨਾ ਕੋਈ, ਜਾ ਕਰਤਾ ਸੇਠੀ ਕਉ ਸਾਜੇ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਸੋਈ, ਕਿਵ ਕਰ ਆਖਾਂ ਕਿਵ ਸਲਾਹੀ, ਕਿਉਂ ਵਰਨੀ ਕਿਵ ਜਾਣਾ, ਨਾਨਕ ਆਖਣ ਸਭ ਕੋ ਆਖੈ, ਇੱਕ ਦੂ ਇੱਕ ਸਿਆਣਾ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵੱਡੀ ਨਾਈ, ਕੀਤਾ ਜਾ ਕਾ ਹੋਵੈ, ਨਾਨਕ ਜੇ ਕੋ ਆਪਾ ਜਾਣੈ, ਅੱਗਾ ਗਿਆ ਨਾ ਸੋਹੈ, ਪਾਤਾਲਾਂ ਪਾਤਾਲ ਲੱਖ, ਆਗਾਸ ਆਇਆ ਆਗਾਸ, ਓੜ ਕੋੜ ਭਾਲ ਥੱਕੇ, ਵੇਦ ਕਹਿਣ ਇੱਕ ਵਾਤ, ਸਹਸ ਅਠਾਰਾ ਕਹਿਣ ਕਿਤੇਬਾ, ਅਸਲੂ ਇੱਕ ਧਾਤ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਵਿਨਾਸ, ਨਾਨਕ ਵੱਡਾ ਆਖੀਐ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪ, ਸਾਲਾਹੀ ਸਾਲਾਹੇ, ਏਤੀ ਸੁਰਤ ਨਾ ਪਾਈਆ, ਨਦੀਆਂ ਅਤੈ ਵਾਹ, ਪਵੈ ਸਮੁੰਦ ਨਾ ਜਾਣੀਆ ਹੈ, ਸਮੁੰਦ ਸਾਹ ਸੁਲਤਾਨ, ਗ੍ਰਹਿ ਸੇਤੀ ਮਾਲ ਧਨ, ਕੀੜੀ ਤੁਲ ਨਾ ਹੋਵਨੀ, ਜੇ ਤਿਸ ਮਨੋ ਨਾ ਵਿਸਰੈ, ਅੰਤ ਨਾ ਸਿਫਤੀ ਕਹਿਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਕਰਨਾ ਦੇਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਵੇਖਣ ਸੁਣਨ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕਿਹਾ ਮਨ ਮੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕੀਤਾ ਆਕਾਰ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਪਾਰਾਵਾਰ, ਅੰਤ ਕਾਰਨ ਕੇਤੇ ਬਿਲਲਾਹੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਏ ਜਾਹੇ, ਇਹੋ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਣੈ ਕੋਏ, ਬਹੁਤਾ ਕਹੀਐ ਬਹੁਤਾ ਹੋਏ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਉੱਚਾ ਥਾਉ, ਉੱਚੇ ਉੱਪਰ ਉੱਚਾ ਨਾਉ, ਏਵਡ ਉੱਚਾ ਹੋਵੈ ਕੋਏ, ਤਿਸ ਉੱਚੇ ਕਉ ਜਾਣੈ ਸੋਏ, ਜੇਵੜ ਆਪ ਜਾਣੈ ਆਪ ਆਪੇ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਕਰਮੀ ਦਾਤੇ, ਬਹੁਤਾ ਕਰਮ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਵੱਡਾ ਦਾਤਾ ਤੇਲ ਨਾ ਤਮਾਏ, ਕੇਤੇ ਮੰਗੈ ਜੋਧ ਅਪਾਰ, ਕੇਤਿਆ ਗਣਤ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰ, ਕੇਤੇ ਖਪ ਟੁੱਟੈ ਬੇਕਾਰ, ਕੇਤੇ ਲੈ ਲੈ ਮੁੱਕਰ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਮੂਰਖ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ, ਕੇਤਿਆ ਦੁਖ ਭੁਖ ਸਦਮਾਰ, ਇਹ ਪੇ ਦਾਤ ਤੇਰੀ ਦਾਤਾਰ, ਬੰਦ ਖਲਾਸੀ ਭਾਣੈ ਹੋਏ, ਹੋਰ ਆਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਖਾਏ ਕੋ ਆਖਣ ਪਾਏ, ਉਹ ਜਾਣੈ ਜੇਤੀਆਂ ਮੋਹ ਖਾਏ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਦੇਹ, ਆਖੈ ਸੇ ਪੇ ਕੇਈ ਕੇ, ਜਿਸ ਨੋ ਬਖਸੇ ਸਿਫਤ ਸਾਲਾਹ, ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਅਮੁੱਲ ਗੁਣ ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰੀਏ ਅਮੁੱਲ ਭੰਡਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਆਵਹਿ ਮੁੱਲ ਲੈ ਜਾਹੇ, ਅਮੁੱਲ ਪਾਏ ਮੁੱਲ ਅਸਮਾਹੇ, ਅਮੁੱਲ ਧਰਮ ਮੁੱਲ ਦੀਮਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਤੁਲ ਅਮੁੱਲ ਪ੍ਰਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਬਖਸ਼ੀਸ ਅਮੁੱਲ ਨੀਸਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਕਰਮ ਅਮੁੱਲ ਫੁਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲੋ ਅਮੁੱਲ ਆਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਆਖ ਆਖ ਰਹੇ ਲਿਵ ਲਾਏ, ਆਖੈ ਵੇਦ ਪਾਠ ਪੁਰਾਣ, ਆਖੈ ਪੜ੍ਹੇ ਕਰਹਿ ਵਖਿਆਣ, ਆਖੈ ਬਰਮੇ ਆਖੈ ਇੰਦ, ਆਖੈ ਗੋਪੀ ਤੈ ਗੋਬਿੰਦ, ਆਖੈ ਈਸ਼ਰ ਆਖੈ ਸਿੱਧ, ਆਖੈ ਕੇਤੇ ਕੀਤੇ ਬੁੱਧ, ਆਖੈ ਦਾਨਵ ਆਖੈ ਦੇਵ, ਆਖੈ ਸੁਰ ਨਰ ਮੁਨ ਜਨ ਸੇਵ, ਕੇਤੇ ਆਖੈ ਆਖਣ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਕਹਿ ਕਹਿ ਉੱਠ ਉੱਠ ਜਾਹੇ, ਇਤੇ ਕੀਤੇ ਹੋਰ ਕਰੇਹੇ, ਤਾਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੇਈ ਕੇਹੇ, ਜੇਵੜ ਪਾਵੈ ਤੇਵੜ ਹੋਏ, ਨਾਨਕ ਜਾਣੈ ਸੱਚਾ ਸੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਆਖੈ ਬੋਲ ਵਿਗਾੜ, ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ ਸਿਰ ਗਾ ਵਾਰਾਂ ਗਾ ਵਾਰ, ਸੋ ਦਾਰੁ ਕਿਹਾ ਸੋ ਘਰ ਕਿਹਾ, ਜਿਤ ਬਹਿ ਸਰਬ ਸੰਭਾਲੇ,
ਵਾਜੇ ਨਾਦ ਅਨੇਕ ਅਸੰਖਾ ਕੇਤੇ ਵਾਵਣ ਹਾਰੇ ਕੇਤੇ ਰਾਗ ਪਰੀ ਸਿਵ ਕਈਨ ਕੇਤੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰੇ ਗਾਵੈ ਤੋਨੋ ਪੌਣ ਪਾਣੀ ਬੈ ਸੰਤਰ ਗਾਵੈ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰੇ ਗਾਵੈ ਚਿੱਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣ ਹੈ ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰੇ ਗਾਵੈ ਈਸ਼ਰ ਬਰਮਾ ਦੇਵੀ ਸੋਨ ਸਦਾ ਸਵਾਰੇ ਗਾਵੈ ਇੰਦੇ ਦਾਸਨ ਬੈਠੇ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦਰ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ ਗਾਵਨ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰੇ ਗਾਵਨ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ ਗਾਵੈ ਵੀਰ ਕਰਾਰੇ ਗਾਵਨ ਪੰਡਿਤ ਪੜ੍ਹਨ ਰਖੀਸਰ ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾਂ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਮੋਹਣੀਆਂ ਮਨ ਮੋਹਨੇ ਸੁਰਗਾ ਮਛ ਪਿਆਲੇ ਗਾਵਨ ਰਤਨੋ ਪਾਏ ਤੇਰੇ ਅੜਸੜ ਤੀਰਥ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂ ਬਲਸੂਰਾ ਗਾਵੈ ਖਾਣੀ ਚਾਰੇ ਗਾਵੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡਾ ਕਰ ਕਰ ਰੱਖੇ ਧਾਰੇ ਸੇਈ ਤੁਧਨੋ ਗਾਵੈ ਜੋਤ ਪਾਵਨ ਰਤੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਰਸਾਲੇ ਹੋਰ ਕੇਤੇ ਗਾਵਨ ਸੇ ਮੈਂ ਚਿੱਤ ਨ ਆਵਨ ਨਾਨਕ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰੇ ਸੋਈ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸਚ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ ਹੈ ਪੀ ਹੋਸੀ ਜਾਇ ਨ ਜਾਸੀ ਰਚਨਾ ਜਿਨ ਰਚਾਈ ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਭਾਤੀ ਕਰ ਕਰ ਜਿਨਸੀ ਮਾਇਆ ਜਿਨੋ ਪਾਈ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ ਜਿਵ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਜੋ ਤਿਸ ਭਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਰਨਾ ਜਾਈ ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹੋ ਸਾਹਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹਿਬ ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰੁਜਾਈ ਮੁੰਦਾ ਸੰਤੋਖ ਸਰਮਪਤ ਝੋਲੀ ਧਿਆਨ ਕੀ ਕਰੈ ਵਿਭੂਤੇ ਚਿੰਤਾ ਕਾਲ ਕੁਆਰੀ ਕਾਇਆ ਜੁਗਤ ਡੰਡਾ ਪ੍ਰਤੀਤ ਆਈ ਪੰਥੀ ਸਗਲ ਜਮਾਤੀ ਮਨ ਜੀਤੈ ਜਗ ਜੀਤ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ ਭੁਗਤ ਗਿਆਨ ਦਇਆ ਭੰਡਾਰਨ ਘਟ ਘਟ ਵਾਜੈ ਨਾਦ ਆਪ ਨਾਥ ਨਾਥੀ ਸਭ ਜਾਕੀ ਰਿੱਧ ਸਿੱਧ ਅਵਰਾ ਸਾਧ ਸੰਜੋਗ ਵਿਜੋਗ ਦੁਇਕਾਰ ਚਲਾਵ ਹੈ ਲੇਖੇ ਆਵੈ ਭਾਗ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਏਕਾ ਮਾਈ ਜੁਗਤ ਵਿਆਈ ਤਿੰਨ ਚੇਲੇ ਪ੍ਰਵਾਨ ਇੱਕ ਸੰਸਾਰੀ ਇੱਕ ਭੰਡਾਰੀ ਇੱਕ ਲਾਏ ਦੀ ਬਾਣ ਜਿਵਤ ਸੁਭਾਵੈ ਤਿਵੈ ਚਲਾਵੈ ਜਿਵ ਹੋਵੈ ਫੁਰਮਾਣ ਉਹ ਵੇਖੈ ਉਹਨਾਂ ਨਦਰ ਨ ਆਵੈ ਬਹੁਤਾ ਇਹੋ ਵਿਡਾਣ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਆਸਣ ਲੋਏ ਲੋਏ ਭੰਡਾਰ ਜੋ ਕਿਛ ਪਾਇਆ ਸੋ ਏਕਾ ਵਾਰ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸਿਰਜਣਹਾਰ ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਕੀ ਸਾਚੀ ਕਾਰ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਇੱਕ ਦੂਜੀ ਬਹੁ ਲੱਖ ਹੋਹ ਲੱਖ ਹੋਵੈ ਲੱਖ ਵੀਸ ਲੱਖ ਲੱਖ ਗੇੜਾ ਆਖੀਆ ਹੈ ਏਕ ਨਾਮ ਜਗਦੀਸ਼ ਇਹ ਤੁਰਾਹ ਪਤ ਪਵੜੀਆ ਚੜੀਆ ਹੋਏ ਕੀਸ ਸੁਣ ਗੱਲਾਂ ਆਕਾਸ਼ ਕੀ ਕੀਟਾ ਆ ਈਰੀਸ ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਪਾਈ ਹੈ ਕੂੜੀ ਕੂੜੈ ਠੀਸ ਆਖਣ ਜੋਰ ਚੁੱਪੈ ਨਹਿ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਮੰਗਣ ਦੇਣ ਨਾ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਜੀਵਨ ਮਰਨ ਨਹਿ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਰਾਜ ਮਾਲ ਮਨ ਸੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਸੁਰਤੀ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ ਜੋਰ ਨਾ ਜੁਗਤੀ ਛੁਟੈ ਸੰਸਾਰ ਜਿਸ ਹੱਥ ਜੋਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸੋਏ ਨਾਨਕ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਨਾ ਕੋਏ ਰਾਤੀ ਰੁੱਤੀ ਥਿੱਤੀ ਵਾਰ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਅਗਨੀ ਪਾਤਾਲ ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਧਰਤੀ ਥਾਪ ਰੱਖੀ ਧਰਮਸਾਲ ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਜੀਏ ਜੁਗਤ ਕੇ ਰੰਗ ਤਿਨਕੇ ਨਾਮ ਅਨੇਕ ਅਨੰਤ ਕਰਮੀ ਕਰਮੀ ਹੋਏ ਵਿਚਾਰ ਸੱਚਾ ਆਪ ਸੱਚਾ ਦਰਬਾਰ ਤਿੱਥੈ ਸੋਹਣ ਪੰਚ ਪਰਵਾਨ ਨਦਰੀ ਕਰਮ ਪਵੈ ਨੀਸਾਨ ਕੱਚ ਪਕਾਈ ਉਥੈ ਪਾਏ ਨਾਨਕ ਗਇਆ ਜਾ ਪੈ ਜਾਏ ਧਰਮ ਖੰਡ ਕਾ ਇਹੋ ਧਰਮ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਕਾ ਆਖੋ ਕਰਮ ਕੇਤੇ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਵੈ ਸੰਤਰ ਕੇਤੇ ਕਾਨ ਮਹੇਸ਼ ਕੇਤੇ ਬਰਮੇ ਘਾੜਤ ਕੜੀ ਹੈ ਰੂਪ ਰੰਗ ਕੇ ਵੇਸ ਕੇਤੀਆ ਕਰਮ ਭੂਮੀ ਮੇਰ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਧੂਪ ਦੇਸ ਕੇਤੇ ਇੰਦ ਚੰਦ ਸੂਰ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਮੰਡਲ ਦੇਸ ਕੇਤੇ ਸਿੱਧ ਬੁੱਧ ਨਾਥ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਦੇਵੀ ਵੇਸ ਕੇਤੇ ਦੇਵ ਦਾਨਵ ਮੁਨ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਰਤਨ ਸਮੁੰਦ ਕੇਤੀਆ ਖਾਣੀ ਕੇਤੀਆ ਬਾਣੀ ਕੇਤੇ ਪਾਤ ਨਰਿੰਦ ਕੇਤੀਆ ਸੁਰਤੀ ਸੇਵਕ ਕੇਤੇ ਨਾਨਕ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਮਹਿ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਚੰਡ ਤਿੱਥੈ ਨਾਦ ਵਿਨੋਦ ਕੋੜ ਆਨੰਦ ਸਰਮਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਰੂਪ ਤਿੱਥੈ ਘਾੜਤ ਘੜੀਐ ਬਹੁਤ ਅਨੂਪ ਤਾਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਥੀਆਂ ਨਾ ਜਾਹੇ ਜੇ ਕੋ ਕਹੈ ਪਿੱਛੈ ਪਛਤਾਏ ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਤ ਮਤ ਮਨ ਬੁੱਧ ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਾਂ ਸਦਾ ਕੀ ਸੁਧ ਕਰਮਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਜੋਰ ਤਿੱਥੈ ਹੋਰ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਤਿੱਥੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂਬਲ ਸੂਰ ਤਿਨ ਮੈਂ ਰਾਮ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰ ਤਿੱਥੈ ਸੀਤੋ ਸੀਤਾ ਮੈਂ ਮਾਮਾ ਹੈ ਤਾ ਕੇ ਰੂਪ ਨਾ ਕਥਨੇ ਜਾਹੇ ਨਾ ਓਹੇ ਮਰਹਿ ਨਾ ਠਾਗੇ ਜਾਹੇ ਜਿਨ ਕੈ ਰਾਮ ਵਸੈ ਮਨ ਮਾਹੇ ਤਿੱਥੈ ਭਗਤ ਵਸੈ ਕੇ ਲੋ ਕਰੈ ਆਨੰਦ ਸੱਚਾ ਮਨ ਸੋਏ ਸੱਚ ਖੰਡ ਵਸੈ ਨਿਰੰਕਾਰ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ ਤਿੱਥੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡ ਜੇ ਕੋ ਕਥੈ ਤਾਂ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ ਤਿੱਥੈ ਲੋ ਆਕਾਰ ਜਿਵ ਜਿਵ ਹੁਕਮ ਤਿਵੈ ਤਿਵਕਾਰ ਵੇਖੈ ਵਿਗਸੈ ਕਰ ਵਿਚਾਰ ਨਾਨਕ ਕਥਨਾ ਕਰੜਾ ਸਾਰ ਜਤ ਪਹਾਰਾ ਧੀਰਜ ਸੁਨਿਆਰ ਅਹਰਣ ਮਤ ਵੇਦ ਹਥਿਆਰ
पाओ खला अग्नि तपताओ, भांडा पाओ अमृतो तिताले, घड़िया शब्द सच्ची टकसाल, जिनको नदर कर्म तिनकार, नानक नदरी नदर निहाल। सलोक पवन गुरु पाणी पिता माता तरत महत, दिवस रात दोए दाई दाया, खेलै सकल जगत, चंगे आईया बुरे आईया, वाचै धर्म हदूर, करमी आपो अपनी के नेड़ै के दूर, जिनी नाम ते आया गए मसकत काल, नानक ते मुख उजले केती छुट्टी नाल, जिनी नाम ते आया गए मसकत काल, नानक ते मुख उजले केती छुट्टी नाल। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। एक ओंकार सतनाम करता पुरख, निर्भौ निर्वैर अकाल मूरत, अजूनी सैभं गुर प्रसाद, जप आद सच जुगाद सच, है भी सच नानक हो से भी सच। सोचे सोच न हो वही जे सोची लखवार, चुपै चुप न हो वही जे लाए रहा लवतार, भुखिया भुख न उतरी जे बन्ना पुरिया पार, सह स्याण पालक हो हे ता इक न चले नाल, किव सचियारा होइए किव कूड़े तुटे पाल, हुक्म रजाई चलना नानक लिखिया ना। सिमर मना सिमर मना राम नाम चितारे, सिमर मना सिमर मना राम नाम चितारे, बस रहे हृदय गोर चरण प्यारे, बस रहे हृदय गोर चरण प्यारे, सिमर मना सिमर मना राम नाम चितारे, सिमर मना सिमर मना राम नाम चितारे, बस रहे हृदय गुर चरण प्यारे, बस रहे हृदय गुर चरण प्यारे, सिमर मना सिमर मना राम नाम चितारे, सिमर मना सिमर मना राम नाम मार्ग जिने बताया, ऐसा गुर वड पागी पाया, भूले मार्ग जिने बताया, ऐसा गुर वड पागी पाया, ऐसा गुर वड पागी पाया, ऐसा गुरु वड पागी पाया, सिमर मना राम नाम चितारे, सिमर मना
राम नाम काम क्रोध लोभ मोह मन लीना बंधन काट मुक्त गुर कीना काम क्रोध लोभ मोह मन लीना बंधन काट मुक्त गुर कीना बंधन काट मुकुत गुर कीना बंधन काट मुकुत गुर कीना सिमर मना राम नाम चितार सिमर मना राम नाम सुख करत जन्म पुन मुआ चरण कमल गुरियाशम दिया दुख सुख करत जन्म पुन मुआ चरण कमल गुरियाशम दिया चरण कमल राम नाम चिता सिमर मना राम नाम चिता बस रहे हृदय गुर चरण प्यारे बस रहे हृदय गुर चरण प्यारे सिमर राम नाम चितारे सिमर मना राम नाम अग्न सागर बूढ़त संसार नानक बाह पकड़ सतगुरु निस्तारा अग्न सागर बूढ़त संसार नानक बाह पकड़ सतगुरु निस्तारा नानक बाह पकड़ सतगुरु नानक बाह पकर सतगुर निस्तारा सिमर मना राम नाम चितारे सिमर मना राम नाम चितारे बस रहे हृदय गुर चरण प्यारे बस रहे हृदय गुर चरण प्यारे सिमर मना राम नाम चितार सिमर मना राम नाम चितारे
ऐसा गुण वट पाकी पाया, ऐसा गुण वट पाकी पाया, ऐसा गुण वट पाकी पाया। सिमर मना, सिमर मना राम नाम चितारे, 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 सिमर मना, सिमर मना राम नाम चितारे। वाहे मन चंचला चतुराई किने न पाया, छोटा सा दृष्टांत है। एक तरह से एक महापुरुष किसी शहर में गए और एक धर्मशाला में ठहरे। संगत दर्शन करने आए, उनमें एक बहुत बड़ा सेठ भी आया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सेठ आया है। अब धनवान को ज्यादातर अहंकार होता ही है, कोई विरला होता है धन भी हो और विनम्रता भी हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। महापुरुषों को माथा टेकता है, चढ़ावा चढ़ाता है और आखिर में कहता है कि जिस धर्मशाला में आप बैठे हो ना, ये शहर को मैंने उपहार में बना के दिया है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इस शहर में जितने भी अस्पताल हैं, जितने भी, सारे मैंने इस शहर को उपहार में दिए हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इस शहर में जितने स्कूल हैं, मैंने उपहार में बना के दिए हैं। और जिस सोफे पे यार आप बैठे हो, वो भी मैंने उपहार में ही दिया इस धर्मशाला में। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब आप बताइए आपको क्या उपहार दूं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मेरे पास धन की कमी नहीं, बहुत कुछ दिया हुआ है भगवान ने। अब आप बताइए आपको मैं क्या उपहार दूं। महापुरुष कहने लगे हमें भी उपहार चाहिए, हम मांग के लेंगे तुझसे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। क्या मांगा महापुरुषों ने? कहने लगे जब से तू ये कह रहे हैं ना, जब से आया कि मैंने स्कूल बनवाया, मैंने अस्पताल बनवाए, मैंने धर्मशाला बनाई, मैंने सोफा दिया, ये मैंने है ना, ये मुझे उपहार में दे दे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। भाव अपना अहंकार मुझे दे दे, तू सुखी हो जा, दुखों से भरा पड़ा है तू। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। ये वाणी कह रही है
महापुरुषों ने कहा तू सुखी हो जाएगा, अपना अहंकार मुझे दे दे उपहार में। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु नानक पाशाह ने कारू पाशाह से कहा था ना, आखिर में कहता है कि मैं क्या दूं, कहने की बस ये मैं दे दे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये मैं ही सारी मुसीबतों की जड़ है, मैं अहंकार मैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये जितनी भी पढ़ाई हम करते हैं, विद्या हासिल करते हैं, ज्ञान हासिल करते हैं, कीर्तन भी सीखते हैं, किताबें पढ़ते हैं, वाणी पढ़ते हैं, इससे अहंकार ज्यादा आने का चांस होता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर ये सब करने के बाद अहंकार आ जाता है, ज्ञान असल में अहंकार आता पता कब है? जब हम दिखावे के लिए पढ़ते हैं, दुनिया को इम्प्रेस करने के लिए पढ़ते हैं। जिसी दिन अपने में बदलाव लाने के लिए पढ़ना शुरू किया कि किताब खोली है, अब इसका मकसद यह है कि मुझे कुछ मिल जाए, मेरा जीवन बदल जाए, ये नहीं कि मैंने दूसरों को ज्ञान झाड़ना है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर सोच ये है कि मेरा जीवन बदल जाएगा ये पढ़ के, तो अहंकार नहीं आता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। किताबें पढ़ने के लिए मना नहीं किया, किताबें पढ़नी बहुत जरूरी है, पर अगर किताबें पढ़ के ज्ञान हासिल करके तूने उसे अपने जीवन में ढाला नहीं, जो तू दूसरों को उपदेश दे रहा है उस पर चल नहीं रहा। मानो मैं यहाँ पर बैठ के संगत को कह रहा हूँ, डिस्टर्बेंस आ रही है किसी चीज की, देखना। धन गुरु नानक। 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 प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। आइए दो पंक्तियां पढ़ लेते हैं। जी मैं तेरा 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 सच्चे बादशाह, रख ले गरीब जान के। जी मैं तेरा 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 सच्चे बादशाह, रख ले गरीब जान के। मैं तेरा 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 सच्चे बादशाह, रख ले गरीब जान के। रख ले गरीब जान के, रख ले निमाना जान। गरीब जान के, रख ले निमाना जान के। रख ले गरीब जान के, रख ले निमाना जान के। जी मैं तेरा, जी मैं तेरा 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 सच्चे बादशाह, रख ले गरीब जान के। मैं तेरा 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 सच्चे बादशाह, रख ले गरीब जान के। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। महापुरुष कहने लगे सेठ से, ये मैंने मुझे दे दे और सुखी हो जा। वो सेठ कहने लगा कि अहंकार देने से सुखी कैसे हो जाऊंगा। कहने लगे सारे दुखों का कारण ही अहंकार है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। सारे दुखों का जो मूल है अहंकार है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। गुरु रामदास जी इस अहंकार के बारे में बड़े निराले ढंग से समझाते हैं, श्रवण कीजिए कि अहंकार करता क्या है। साकत हर रस साधना जानिया, तिन अंतर हमें कंडा है। तिन अंतर हमें कंडा है, जो जो चले चुभे दुख पावे, जम काल सहे सिर डंडा है। अंतर हों में कंडा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। गुरु रामदास जी कहते हैं अहंकार करता क्या है।
साकत हर रस साध ना जाने, जिसके भीतर अहंकार है वो साकत पुरुष है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो नाम जप तो लेगा, नाम का स्वाद कभी नहीं चख पाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। नाम जपने में और उसका रस लेने में बहुत अंतर होता है। हम जप रहे हैं, महापुरुष रस लेते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कभी कभी गुरु नानक की मेहर से हमें भी रस आ जाता है थोड़ा सा, कहते हैं कि आज इतना आनंद आया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो संगत की बड़ाई है कि हम जैसे को आनंद मिल जाता है, वो संगत की बड़ाई है। अकेले बैठ के जपेंगे रस नहीं आएगा, और अकेले बैठ के जपने में भी रस आना शुरू होता है अगर उसकी मेहर हो जाए, अहंकार खत्म हो जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। साकत हरे रस साधना जानिया तिन अंतर होम में कंडा है। अहंकारी आदमी के पाँव में मानो कांटा चुभा हुआ है, किसी के पाँव में कांटा चुभ जाए जब तक निकल न जाए चैन नहीं आती। पर गुरु रामदास जी कहते हैं कांटा अंदर धसा ही रहता है अहंकारी के अंदर। क्या होता है उसे, जो जो चले चुभे दुख पावे, जैसे जैसे समय बीतता जाएगा दुख बढ़ता जाएगा, तकलीफ बढ़ती जाएगी, जैसे जैसे चलता जाएगा ये कांटा और चुभता जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सारा जीवन उसका दुखों से भर जाएगा जो अहंकारी है, चाहे कितना भी पदार्थ हो उसके पास। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इसका हृदय दुखी ही रहेगा और दुख बढ़ता जाएगा दिनों दिन। जो जो चले चुभे दुख पावे, जम काल सहे सिर डंडा है। आखिर में जमदूतों की मार भी सहनी पड़ेगी, भाव दोजक में जाएगा, नरकों में जाएगा, चौरासी भोगनी पड़ेगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। क्यों? अहंकार। अहंकार कब आता है? ज्ञान। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हैरानी की बात तो ये है, किसी को बहुत बड़ा ज्ञान हो ना, बहुत कुछ किया हो, तो उसे अहंकार आना जाए। हम लोगों में भी अहंकार होता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जो किसी लायक नहीं है, कुछ नहीं है हमारे पास, तो भी अहंकार से भरे रहते हैं। आप सोचो जिसके पास ज्ञान होगा उसे कितना अहंकार होगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हर आदमी यहाँ पर अपने आप को कुछ समझ के बैठा होता है कि मुझे बोला। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मेरे से ऐसे बात कैसे की भाई, तू कौन है? प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हमें कोई कुछ कह दे सही, हमारा सबसे पहला ये होता है मुझे बोला, ये अहंकार को चोट लगती है, हमें नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जब हमें कोई बुरा कहता है, हमें बुरा लगता है, तो अंदर अहंकार को चोट लगती है कि मुझे बुरा कहा, मैं तो अच्छा हूँ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। और जब तक ये है तब तक दुखी रहेंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अहंकार चतुराई सहस से आने पर लख हुआ है, ताई के ना चल लेना। ए मन चंचला चतुराई किने न पाया, सिंह जी महाराज के समय की घटना बड़ी प्यारी है। ये मन चंचला चतुराई के न पाया। मेरे गुरु गोविंद सिंह जी महाराज, उनका एक अनिन सिख हुआ जिसका नाम आया भाई डल्ला। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जब गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने साहिबजादे शहीद करवा लिए, परिवार से भी छोड़ा हो गया, आनंदपुर साहब का किला छोड़ दिया, जहां पर आराम कर रहे थे, जहां पर बसे थे, वहां पर आया भाई डल्ला। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज जंगल में रह रहे हैं, तंबुओं में सिख रह रहे हैं, भाई डल्ला आ गया और आकर आंखों में आंसू है उसके, कई सेना साथ में उसके, और आकर कहता है गुरु गोविंद सिंह जी महाराज से अहंकार में, कहता है प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। क्या कहता है? अच्छा,
बहुत बुरा हुआ, साहिबजादे शहीद हो गए चमकौर की गली में। अगर मैं वहां होता ना, मेरी फौज और मैं वहां होती, तो ये ना वापरती घटना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये तो प्रेम की बात, पर प्रेम के भीतर छिपा है अहंकार पीछे कि मैं वहां होता। भाव गुरु गोविंद सिंह जी खुद हैं वहां पे, उनके साथ पांच प्यारे हैं, पूरी सेना है, पर ये कह रहे हैं अगर मैं और मेरी सेना वहां पे होती तो ये घटना ना वापरती। मेरे सैनिक ऐसे हैं कि आपके एक इशारे पे अपनी जान दे दें। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सारे के सारे कुर्बान हो जाते, पर आपके शहजादों को पाल भी बांका नहीं होने देते। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज सुन के मुस्कुरा रहे हैं। और यहाँ पर डले ने अंकार में एक बात कही जो लिखी हुई है, आकर कहा ना डल्ला ना मल्ला गोविंद कल्ला। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। क्या कहा? ना डल्ला ना मल्ला गोविंद कल्ला, कि डल्ला नहीं था इसलिए गोविंद सिंह जी अकेले पड़ गए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर डल्ला होता तो ये हाल ना होती। मेरे गुरु गोविंद सिंह जी महाराज कलम ने क्या कहा, चोजी मेरे प्रीतम। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। चोजी पाचा मुस्कुरा पड़े। जब भी किसी में अहंकार आता है ना, गुरु का सबसे पहले काम होता है, गुरु वैद है अहंकार का, अपने सिख में सब कुछ सह लेगा, अहंकार नहीं सहने देता, क्योंकि उसे पता है अहंकार आ गया ये गुरु से बिछड़ जाएगा, जन्मों का अंतर पड़ जाता है अहंकार से। सिंपल दास ने पहले भी कहा, हम जन्म लेते हैं क्योंकि जब तक अहंकार है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरबाणी में तो एक बहुत गहरी बात कही जो दास स्टेज पे बता नहीं सकता, लोग बहुत सारे नाराज हो जाएंगे, पर इशारा दिया है कि कितना ज्यादा अहंकार में कौन क्या बनता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। काम अहंकार वाले को कैसा जन्म, ज्यादा अहंकार वाले को कैसा जन्म। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। क्या ना, हाजमे की भी एक सीमा होती है ना, सच्चाई बर्दाश्त नहीं होती, क्यों अहंकार को ठेस पहुंचती है फिर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो मैं उतना ही बोलता हूँ भाई, मुझे गालियां नहीं खानी लोगों की। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। मेरे गुरु गोविंद सिंह जी महाराज मुस्कुरा पड़े डल्ले की बात पर और चोज खेल दिया। निरंकार है, उसी वक्त एक सिख आ गया, उसने बंदूक चढ़ाई, पाछा मैंने ये बंदूक अपने हाथों से बनाई है, एक साल लगाकर तैयार की है, और ये बंदूक की गोली ऐसी है इसमें से छर्रा निकलेगा तो चाहे कितनी भी मजबूत ढाल हो उसे भेद कर छाती भेद देगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु गोविंद सिंह महाराज कहने लगे, वाह इतनी प्यारी बंदूक, डलिया अपने सैनिक, किसी को एक सैनिक को तो खड़ा कर ढाल लगाकर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हमें बंदूक परखनी। क्या कहा गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने, अपने सैनिक को एक ढाल पहना और सामने खड़ा कर, मुझे बंदूक परखनी है ये जो सिख कह रहे सच है कि नहीं। अभी डले ने क्या कहा था कि अगर मैं वहां होता सारे सिख आपके इशारे पे अपनी जान दे देते और साहिबजादों का बाल बांके नहीं होने देते। अब गुरु गोविंद सिंह जी महाराज कह रहे बंदूक को चेक करना है, सामने अपना एक सैनिक खड़ा कर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। डल्ला बड़े अहंकार से गया सैनिकों के पास कि जाओ, गुरु गोविंद सिंह जी महाराज बुला रहे हैं, कहने के पागल है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। युद्ध के मैदान में मरना और बात है, ऐसी जान कौन गवाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। आप जाके कह दो हम नहीं आते। हर एक से कहा डल्ले ने मिन्नत की, कोई ना आया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। चोजी मेरे गोविंदा, चोजी मेरे प्यारे जी मेरे गोविंदा।
से बोलिए धन गुरु नानक। मेरे गुरु गोविंद सिंह जी महाराज कहने के डलिया किसी सैनिक को लेकर बंदूक टेस्ट करनी है। डला सैनिकों से मैंने तय कर रहे हैं मेरी लाज रख लो, मैंने इतनी बड़ी बातें बोल दी है वहां पर कि मेरे एक इशारे पे, आपके एक इशारे पे सैनिक अपनी जान दे देते हैं, पर कोई कौन आएगा मरने। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जब कोई नहीं आए गुरु गोविंद सिंह महाराज डले से कहते डलिया तू ही आ जा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। डला कहते पाछा अगर ढाल ही परखनी है, गोली परखनी, खाली ढाल रख के परख लो, क्यों किसी की जान लेनी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। डल्ला कह रहा है गुरु गोविंद सिंह जी महाराज से क्यों जान लेनी, बाबू मैं अपनी जान नहीं दूंगा, खाली ढाल रख के गोली परख लो। तब गुरु गोविंद सिंह जी महाराज कह लगे अभी काम कर, तंबू लगे हुए ना इतने सारे, किसी एक तंबू में चला जा, हमारे सिख रह रहे हैं वहां पर, एक तंबू में चले जा किसी, और कह रहे हल्के से आवाज देके कहते गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने बंदूक परखनी है और उसमें मौत हो जानी है 100%, गोली चलाकर परखनी है। कोई है जो अपना बलिदान दे सके, केवल इतना कहना, ये भी नहीं कहा टेस्ट करने, बलिदान ही मांगा सीधा। वो सिख भाई डल्ला एक तंबू में गया जहां पर देखा एक बाप बेटा कंघा कर रहे हैं सर पर, बहू केस धोकर कंघा कर रहे हैं सर पर, कंघी कर रहे हैं। हल्के से कहा कि गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने बलिदान के लिए मंगाया है, कोई है, क्योंकि बंदूक चेक करनी है गोली चलाकर। दोनों बाप बेटा दौड़े चले आए, पगड़ी हाथ में बांधते हुए, सर पे बांधते हुए दौड़े दौड़े आए, क्योंकि नंगे सर बाहर आने की इजाजत नहीं है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सर ढक के रखने की का हुक्म है गुरु गोविंद सिंह जी महाराज का सिखों को कि हमेशा सर ढक के रहो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो पगड़ी बांधते बांधते दौड़ते हुए दोनों आए और एक दूसरे के आगे आके खड़े हो रहे हैं बंदूक के, पहले मैंने आवाज सुनी थी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बाप बेटा झगड़ पड़े पिता और पुत्र के, पहले मैंने आवाज सुनी। वो कहता है नहीं, पहले मैं आगे आया, पहले मैं पहुंचा। आपस में झगड़े, गुरु गोविंद सिंह जी महाराज मुस्कुरा रहे हैं और डल्ला हैरान हो रहा है कि ऐसे सिख गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के कि मरने के लिए तैयार खड़े हैं एक गोली चक करने के लिए, कि गुरु गोविंद सिंह जी हाथ महाराज के हाथ से मैं मरूंगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तब गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने कहा डल्या किस बात का अहंकार करते हैं, मेरे जो सिख हैं एक एक मौत से तो गले लगाने के लिए तैयार बैठा है, अपने आप को मौत को गले लगाने के लिए तैयार बैठे मेरे सिख। ये जो कुछ भी हुआ चमकौर की घड़ी में, ये तो निरंकार का हुक्म था जो हमने माना है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उसने अपनी वस्त्र मांगी, मैंने वापस दे दी, नहीं तो कौन है जो साहिबजादों का बाल भी बांका कर सके। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब डले का अहंकार खत्म हुआ, चरणों में गिर पड़ा, भूल की माफी मांगने लगा। मेरे गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने तब कहा, डले ने ये कहा था ना, ना डल्ला ना मल्ला गोविंद कल्ला। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने कहा गोविंद कदे ना कल्ला, गोविंद नाल है अल्लाह। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक के भाव में अकेला कभी नहीं होता, मेरे साथ मेरा गुरु नानक निरंकार मेरे साथ होता है हमेशा, तो मैं अकेला कभी नहीं हूँ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और ये तो हमारे लिए बहुत बड़ी शिक्षा है, अगर सिमरन साथ में है, आप गाड़ी चला रहे हो, वाहेगुरु वाहेगुरु कर रहे हो, मूल मंत्र कर रहे हो, आप गाड़ी में अकेले नहीं बैठे, ये गलत फहमी में मत रहना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु नानक साथ में है, बड़े से बड़ा एक्सीडेंट हो जाए अगर सिमरन चल रहा है, नाम चल रहा है, बाल भी बांका नहीं होगा, ये तजुर्बा है दास का। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हमारी भूल होती है, हमारी मूर्खता होती है कि हम अन्यायी मौत मरते हैं। अगर नाम साथ में है कोई कुछ बिगाड़ ही नहीं सकता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ना कोई जादू टोना, सवाल ही नहीं उठता। सबसे बड़ी बात पता क्या है यहाँ पर, भरोसा। नाम जब भी कई लोग लेते हैं पर भरोसा पूरा नहीं करते, उन्हें विश्वास ही नहीं आता, मूल मंत्र की ताकत को पहचान ही नहीं पाए हम लोग। प्रभु का नाम, चाहे राम का नाम हो, चाहे कृष्ण जी का नाम हो, चाहे वाहेगुरु हो, चाहे मूल मंत्र हो, कोई जपे तो सही दिल से और भरोसा करके जपे कि इससे बड़ा कुछ नहीं है इस सृष्टि में, सवाल ही नहीं है कि उसके ऊपर किसी भी तरह के किसी चीज का असर हो जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। नाम की इतनी ताकत है, नाम सर्वश्रेष्ठ है, सारी सृष्टि नाम के आश्रय खड़ी है, और जो नाम जपता है सारी सृष्टि की शक्तियां उसके साथ खड़ी है, कोई क्या बिगाड़ लेगा। बिगाड़ता तब जब हमारा मन कमजोर पड़ता है। मन कब कमजोर पड़ता है, जब मन को आहार नहीं मिलता। मन का आहार क्या है, नाम। तन को चाहिए भोजन, मन को चाहिए भजन,
तन को भोजन नहीं मिलेगा, तन कमजोर हो जाएगा, मन को भजन नहीं मिलेगा, मन कमजोर होता है। जो कमजोर मन है, जो डिप्रेशन वाले मन है, वो इसलिए है क्योंकि नहीं जपा है नाम। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अगर कोई नाम नित्यनेमी हो पक्का, बाबा अनंत सिंह जी के वचन है, वो तो दूसरों को डिप्रेशन से निकालने वाला बन जाता है, दूसरों को रोग ठीक करने वाला बन जाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर एक घर में कोई नित्यनेमी है, पक्का नित्यनेमी, कभी अमृतला नहीं छोड़ता, एक भी मेंबर है, कहते थे पूरा घर ही नहीं, महापुरुषों के वचन, उस कॉलोनी में कोई बुरी चीज का असर नहीं होता, एक कोई नित्यनेमी हो पक्का। और हम डरते हैं छोटी छोटी बातों से, राशियां किसी ने, कल भी मुझे कोई मिला, इतनी कृपा हो गई, फिर वो कहते हैं कि हम पे किसी ने कुछ कर दिया है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हैरानी होती है ये मन में ख्याल भी कैसे आता है। अगर कुछ लगे ना कुछ हो रहा है तो मन में ये ख्याल आना चाहिए कि मैंने आराम नहीं किया है, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, डॉक्टर को दिखाना चाहिए। यहाँ पर सीधा ही अगर सर दर्द भी हो रहा है तो किसी ने कुछ किया है। फिर से बोलिए धन गुरु नानक। और जो जिन पर गुरु की कृपा होती है, बड़े से बड़ी तकलीफ भी आ जाए, वो कहते हैं मेरी कर्मों की तकलीफ है, क्योंकि बाबा नंद सिंह जी के बचन वाणी कहती है किसी के करने से कुछ नहीं होता। दद्या दोष न दो किसे, दोष कर्म में अपने, जो मैं किया सो मैं पाया, दोष न दीजिए वर्जना, दूसरे पे दोष मत लगा किसी ने कुछ किया है, तूने अपना ही सब बिगाड़ा है जो तूने बिगाड़ा है, कोई तेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता जब तक तू कमजोर ना पड़ जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। नित्यनेम संभालो। किसी ने कल कहा कि हमारी एक माला 2 घंटे में 1.5 घंटे में होती है, तो आप कहते हो 13 माला शुरुआत में नहीं हो जाती, पहले पहले आधा घंटा लगता है एक माला को, फिर एक समय आता है जब 10 मिनट लगते हैं एक माला को, फिर समय आता है 5 मिनट लगते हैं, फिर समय आता है 1 मिनट लगता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और ये स्पीड बढ़ानी नहीं पड़ती है, अपने आप हो जाता है सहज में, ये गुरु नानक की कृपा वर्तती है। पहले पहले आप सिर्फ 2.5 घंटा पकड़ के चलो नेम करना है, 3 घंटा 4 घंटा, फिर गुरु की कृपा हो जाती, 13 माला पे अपने आप पहुंच जाओगे। 13 माला बच्चों के लिए है, जो ये अमृतले उठने वाली संगत है ना, मुझे सबसे उम्मीद है, जितनी भी अमृतले उठने वाली संगत है, मुझे उम्मीद है जब मेरे पास आए मैं पूछूं नित्यनेम कितना, सब कहें 40 माला। कल आए थे कोई, कहा 2 साल हो गए 3 साल जब से आपसे सुना है 40 माला का नेम है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सर झुक जाते हैं उनके आगे, ये इन्होंने सुना है कीर्तन, इन्होंने की है संगत, जिन्होंने पा लिया वो, हम तो सुन के घर चले जा रहे हैं, फिर आ जाते हैं कान रसे। अगर नित्यनेम नहीं बढ़ा ना, हर चालिए में नित्यनेम बढ़ना चाहिए, नित्यनेम ना बढ़े प्लस ना हो तो ये कान रस है, अच्छा गाया अच्छा बजाया सुनकर चले गए। जीवन में बदलाव, प्रैक्टिकल बदलाव, कोई कहे बाहर जा रहे हो, देखिए आपको तो मुख से निकले ये अमृत वेले का है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इसका जीवन सोचा, ये हेरा फेरी नहीं करता, इसने अमृत वाला ट्रस्ट का रुमाल पहना है, ये हेरा फेरी नहीं करता, ये पैसे नहीं मारेगा, एक विश्वास जागे कि अमृत वाले उठते हो तो जीवन में बदलाव है, प्रैक्टिकल जीवन है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। यहाँ पर कोई बैठा दिखे टीवी में कि अमृत वाले में रोज आता है और घर में जाके दुकानों में हेरा फेरिया करे, दूसरों के पैसे मारे, वो तो गुरु पर उंगली उठा रहा है। अगर हम नेक काम करेंगे दुनिया उस्तत करेगी, गुरु नानक का सिख है, हम गलत काम करेंगे दुनिया उंगली उठाएगी, गुरु नानक का सिख होकर इसने ये गिरा हुआ काम किया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उंगली गुरु पर उठती है, अपने गुरु नानक का मान बनो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। ए मन चंचला चतुराई किने न पाया, चतुराई किने न पाया, चतुराई किने न पाया, चंचला
मन चंचला जिस ते होवे तेरी कृपा
वाले भला नानक नाम चढ़ दी कला तेरे पाने सरबत दा भला नानक नाम चढ़ दी कला तेरे पाने सरबत दा भला नानक नाम चढ़ दी कला तेरे पाने सरबत दा भला है कर सकदा तू समरथ है सर्व कला तू समरथ है सर्व कला तू समरथ है सर्व कला तू सब कुछ है कर सकदा तू समरथ है सर्व कला तू समरथ है सर्व कला तू समरथ है सर्व कला मेरे देवी कृपा कर दे सकिए न तेनू दिलों खुला नानक नाम चढ़ दी कला तेरे पाने सरबत दा भला नानक नाम चढ़ दी कला तेरे पाने सरबत दा भला नानक नाम चढ़ दी कला तेरे पाने सरबत दा भला जिस ते होवे तेरी कृपा सर तू कले भला नानक नाम चढ़ दी कला तेरे पाने सरबत दा भला नानक नाम चढ़ दी कला तेरे पाने सरबत दा भला नानक नाम चढ़ दी कला तेरे पाने सरबत दा भला
नाक चोली पारे मैं भी नाम दरस पीवा मैं भी नाम दरस पीवा मैं भी नाम दरस पीवा नाम दिदात तो चोली पारे मैं भी नाम दरस पीवा जिस ते होवे
तेरी कृपा उस दे सर तो कले बला नानक नाम चढ़ कला तेरे पाने सरबत कपला नानक नाम चढ़ कला तेरे पाणे सरबत दा भला नानक नाम चढ़दी कला तेरे पाणे सरबत दा भला धन गुरु नानक धन गुरु नानक पातशाही दसवीं कवियो बाच बेनती चौपाई अमरी करो हाथ दे रचा पूरन होए चित के इच्छा तब चरणन मन रहे हमारा अपना जान करो व्रत पारा हमरे दुष्ट सबै तुम कावो आप हाथ दे मोए बचावो सुखी बसे मोरो परवारा सेवक सिख सबै कर तारा मोर अच्छा निज कर दे करिए सबैरन को आज संगरिए पूरन होए हमारी आशा और भजन के रहे प्यासा तुम्हें छाड़ कोई और ना जाओ जो पर जाओ सो तुम ते पाओ सेवक सिख हमारे तारी है चुन चुन सत्र हमारे मारी है आप हाथ दे मुझे उभरी है अर्ध काल का त्रास नुवरी है पूजो सदा हमारे पछा यस तुझ जो करियो रचा राख ले मोए राखण हार साहिब संत साहिब प्यार दीन बंद दुष्टन के हंदा हो पुरी ततर दस कंता काल पाए ब्रह्मा बप तरा काल पाए सब जो अवतरा काल पाए कर विषण प्रगासा सकल काल का किया तमासा जवन काल जो की शिव कियो वेद राज ब्रह्मा जो थियो जवन काल सब लोक सवारा नमस्कार है ताए हम जमन काल सब जगत बनायो देव दैत जग छनि उपजायो आद अंत के अवतारा सोई गुरु समझो हमारा नमस्कार तिस ही को हमारी सकल प्रजा जिने आप सवार सेवकन को शिव गुण सुख दियो सतरन को पल मोहबत कियो कट कट के अंतर की जानत भले बुरे की पीर पछानत चीटी ते कुंजर अस्तो सब पर कृपा दृष्ट कर भोला संतन दुख पाए ते दुखी सुख पाए साधन के सुखी एक एक की पीर पछान पट के पट पट की जान जब उदकर्ष करा कर तारा प्रजा तर्क तब दे अपारा जब अकर्क कर तो कब सब जेते बदन श्रेष्ठ सब दार आप आपने बोझ उतार तुम सब ही ते रहत निरालम भेद भेद अरे आलम निरंकार निर्विकार निर्लम आद अनिल अनाद असम ताका मूढ़ उचार तो भेदा को पेव न पाप तो भेदा ताको कर पान अनुमान महा मूढ़ कच भेद न जान महान देव को कह तु सदा शिव निरंकार का चिन्हत न पेव आप अपनी बुद्ध है जेती तो पिन पिन तो ते तुमरा लखा न जाए पसारा कुछ सजा प्रथम संसारा एक रूप अनूप स्वरूपा रंग पयोरा व कई कोपा अंडज जेरज से तज कीनी कुछ खान बहो रच देने कहूं कुल राजा अब बैठा समट प्यो संकर फैठा सगरी श्रेष्ठ दिखाए अचंभव आद जुगाद स्वरूप से अंभव अब रक्षा मेरी तुम करो सिख संगरो दुष्ट जिते उठवते उत पाता सकल मलेश करो रण काता जे अस तुझ तव सरणी परे के दुष्ट दुख तो हव मरे उर्ख जवन पग परे तिहारे इनके तुम संकट सब तारे जो कल को एक बार ते है ताके काल निकटने है रक्षा होए ताए सब काला दुष्ट अरिष्ट करे तत्काला कृपा दृष्ट संजाय निहारो ताके ताप तनक मोहर और ए तो सिद्ध कर्म सब होई दुष्ट छा छै सके न कोई एक बार जिन तुम्हें संभारा पास ते ताए उमारा
नर नर नाम ते हारो कहा दुष्ट लोक ते रहा खड़ग के हित में शरण तिहारी आपो हाथ दे ले ओ बारे सर्व डोर मो सहाई दुष्ट लोक ते ले ओ बचाई खड़ग के हित में शरण तिहारी आपो हाथ दे ले ओ बारे सर्व डोर मो सहाई दुष्ट लोक ते ले ओ राम कली महला तीजा आनंद क्यों कार सतगुर प्रसाद आनंद पिया मेरी माए सतगुरु मैं पाया सतगुरु का पाया सहज से की मन वजियां बाधाया राग रतन परवार परियां शब्द गावन सारना अंगीकारो करे तेरा कार्य सब सवारना साचे साहिबा क्या नहीं कर तेरे करता तेरे सब कुछ है जिसने सो पारे सच्चे सैल क्या नाई घर तेरे साचा नाम मेरा आधारो साचा नाम मेरा आधार सच नाम आधार मेरा जिन भुखा सब गवाइया कर सान सुख मन आए वस्या जिन इच्छा सब पुजाइया साचा नाम सबागे सबद वाजे कला जित करतारियां पांच भूत वस कीते काल कंटक मारिया करम पाया तू जिनको से नाम हटे लागे कहे नानक दस को आदित करे हरवाजे मन सुनो बड़ भागी हो सगल मनोरथ पूरे पार ब्रह्म प्रपाया उतरे सगल रसूरे कहते पवित सतगुरु रे अपर पूरे बिनवंत नानक गुरु चरण लागे वाजे अनह तुरे सलो पवन गुरु पाणी पिता चंगियां बुरियां आईया वाचे धर्म हजूर करमी आपो अपने जिनी नाम ध्याया जिनी वाहे गुरु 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 वाहे
मशक्कत काल नानक ते मुख ओल ले खेती छोटे नाल। बोलो वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह फतेह वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह जय गुरु जी की। अब हम मंत्र जाप करेंगे। Namah
जय गुरु जी की।